Hello students, welcome back to the channel. In this chapter, we will discuss the basic terminology of thermodynamics and many interesting topics. So let's start our lecture 1 of thermodynamics. In this lecture, we will first of all discuss about the basic terminology and the definition of thermodynamics. So let's start with the definition of thermodynamics. Okay, student, now question arise, what do you mean by thermodynamics? So you know that thermodynamics is a mixture of two things. One is a thermo and another one is a dynamics. So generally, thermo is known as what? That heat. The meaning of thermo is heat, and dynamic means what? Generally, you can say that physical power, or you can say that force producing motion. So you can simply say that the motion force, actually dynamic is force producing motion, but here we are discussing it as a motion and we are considering it as a motion. So whenever heat is in motion and that we have to do the study, that is considered as a thermodynamics. It means jab bhi heat motion mein hoga uska hum study karte hai, use kya bolte hai? Thermodynamics bolte hai. Jaise ek example le lete hai. कि भाई जैसे हम कोई भी व्हीकल चलाते हैं तो व्हीकल के अंदर क्या होता है, जो फ्यूल होता है, तो फ्यूल का क्या होता है, कंबशन होता है. तो फ्यूल के कंबशन से एक हीट मिलती है, एनर्जी मिलती है. ओके, और वो एनर्जी से हमारा व्हीकल चलता है. तो वो जो स्टडी है उसको हम किस में करेंगे? थर्मोडायनेमिक्स में करेंगे. जैसे बात करते थे भाई हम खाना पकाते हैं तो एलपीजी, तो एलपीजी से भी हीट, उसका भी कंबशन से हीट प्रोड्यूस होती है. तो फिर उसका जो स्टडी है, इट इज कंसीडर्ड एज व्हाट? थर्मोडायनेमिक्स. इज इट क्लियर? अंडरस्टूड? नाउ टू अंडरस्टैंड थर्मोडायनेमिक्स, लेट्स स्टार्ट. बट फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू अंडरस्टैंड द बेसिक टर्म ऑफ थर्मोडायनेमिक्स. नाउ व्हिच आर द बेसिक टर्म? तो फर्स्ट बेसिक टर्म यू हैव टू अंडरस्टैंड, दैट इज सिस्टम. सेकेंड बेसिक टर्म यू मस्ट हैव टू अंडरस्टैंड एज दैट इज surrounding. Okay, that is surrounding. Third one, third basic term is considered as a universe, is universe. And fourth basic term is our boundary. Now we will discuss each and everything in detail. Do not worry about this. So student, let's start with our first basic term, and that is system. तो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज सिस्टम? तो सिस्टम मींस व्हाट स्टूडेंट? भाई हम जिसके ऊपर स्टडी कर रहे हैं उसे हम क्या बोलेंगे? सिस्टम बोल रहे हैं. इट मींस हम जिसका स्टडी करना चाहते हैं उसको हम क्या बोलेंगे? सिस्टम बोलेंगे. जैसे हम हमारे व्हीकल पे स्टडी करना चाहते हैं तो व्हीकल हमारा क्या हो जाएगा? सिस्टम हो जाएगा. इट मींस कोई गैस सिलेंडर को हम स्टडी करना चाहते हैं तो वो हमारा क्या हो जाएगा? सिस्टम. जैसे आप ये वीडियो देख रहे हो तो आप ये वीडियो को स्टडी करना चाह रहे हो तो ये क्या हो जाएगा? एक सिस्टम हो जाएगा. क्लियर? तो भी सिस्टम को डिफाइन कैसे करते हैं? तो चलो करते हैं. तो यू कैन सिंपली से दैट द पार्ट ऑफ यूनिवर्स, you can simply write it like this, the part of universe which is, part of universe which is taken into consideration, which is taken into consideration for thermodynamic investigation, for thermodynamic investigation. Or you can also say that investigation means study. You can here also say that thermodynamics study. Instead of this, you can also use the word study. It means system kya rahega? The part of universe which is taken into consideration for thermodynamic investigation. It means universe ka aisa part jis par hum study karna chahte hai, it is considered as what? System. It is very easy. Clear? It is considered as what? System. The first terminology is system. Now question arise, what is surrounding? So bhai, what is surrounding? So you can simply say that the part of universe, part of universe except system
सिस्टम इज कंसिडर एज वॉट सराउंडिंग. इट मीन्स मान लो हमें कोई व्हीकल पे स्टडी करना है तो वो हमारा क्या हो जाएगा, सिस्टम हो जाएगा. एंड दूसरा जो भी कुछ भी पार्ट है वो हमारे लिए क्या हो जाएगा, सराउंडिंग. जैसे हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं. चलिए ओके, एक इधर मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ. मैं एक बीकर ले रहा हूँ, बीकर के अंदर मैंने पानी भरा हुआ है. ओके, हमें ये पानी के ऊपर स्टडी करना है. हम उसको हीट दे रहे हैं भाई, बराबर, तो हम उसको हीट दे रहे हैं. ओके, तो हमें पानी के ऊपर स्टडी करना है, तो ये पानी मेरा क्या हो जाएगा, सिस्टम हो जाएगा. हमें पानी के ऊपर स्टडी करना है. तो अभी ये जितना भी पार्ट है, ओके, पानी के अलावा जितना भी पार्ट है उसे हम क्या बोलेंगे, सराउंडिंग बोलेंगे. उसे हम क्या बोलेंगे, सराउंडिंग. इज इट क्लियर? इट मीन्स सिस्टम मीन्स क्या है, जिस पर हम स्टडी करना चाह रहे हैं उसको हम क्या बोलेंगे, सिस्टम. एंड उसके अलावा जो भी पार्ट है उसको हम क्या बोलेंगे, सराउंडिंग. अभी तीसरी बात करते हैं यूनिवर्स की. तो भाई यूनिवर्स किसे बोलते हैं, तो भाई हमें पता है यूनिवर्स किसे बोलते हैं. तो भाई सिस्टम प्लस सराउंडिंग इज कंसिडर एज वॉट, यूनिवर्स. एकदम ईजी है भाई. सिस्टम और सराउंडिंग दोनों कंबाइनली क्या कहलाए जाते हैं, यूनिवर्स. क्लियर? तो सिस्टम एंड सराउंडिंग, इट मीन्स अगर मैं कोई भी व्हीकल पे स्टडी कर रहा हूँ तो वो मेरा सिस्टम होगा, उसके आजू बाजू का सब सराउंडिंग, ये दोनों मिला के क्या हो जाएंगे, यूनिवर्स. तो ये सब कंबाइन होके क्या हो जाएंगे, यूनिवर्स. इज इट क्लियर? हमने बेसिक टर्म सीखा, सिस्टम क्या है, सराउंडिंग क्या है, यूनिवर्स क्या है. अभी हम सीख रहे हैं एक इम्पॉर्टेंट टर्म जिसका नाम है बाउंड्री. ओके, तो बाउंड्री आप ये कह सकते हो कि भाई जो लाइन जो हमारे सिस्टम और सराउंडिंग को सेपरेट करती है उसे हम क्या कहेंगे, बाउंड्री कहेंगे. इट मीन्स यू कैन राइट इट लाइक दिस, एनीथिंग विच विल सेपरेट, एनीथिंग विच विल सेपरेट सिस्टम एंड सराउंडिंग. कभी सिस्टम एंड सराउंडिंग को ऐसी कोई भी चीज़ जो सेपरेट करेगा, इट इज़ कंसिडर एज वॉट, बाउंड्री. ओके, समझ में आ गया? फिर से बता रहा हूँ, बाउंड्री भाई क्या है, एनीथिंग विच विल सेपरेट सिस्टम एंड सराउंडिंग उसे क्या कहेंगे, बाउंड्री कहेंगे. तो बच्चों बाउंड्री जो होती है वो अलग अलग टाइप की बाउंड्री होती है. तो बाउंड्री में फर्स्ट टाइप देखते हैं बाउंड्री का. ओके चलो, तो बाउंड्री का फर्स्ट टाइप देखते हैं अभी हम. ओके, तो बाउंड्री में के फर्स्ट टाइप है रियल बाउंड्री, सेकेंड टाइप है इमेजिनरी बाउंड्री. ओके, सब समझाऊंगा डिटेल में, टेंशन मत लो. फर्स्ट वन इज़ व्हाट, रियल बाउंड्री. सेकेंड वन इज़ व्हाट, इमेजिनरी बाउंड्री. थर्ड वन इज़ नोन एज अ एडियाबेटिक बाउंड्री, और यू कैन ऑल्सो डिस्कस इट एज अ एडियाबेटिक वॉल और बाउंड्री. एंड फोर्थ वन इज़ डायाथर्मिक बाउंड्री. फोर्थ वन इज़ व्हाट, डायाथर्मिक बाउंड्री. चलो ये सबको डिटेल में पढ़ते हैं, बट पहले ये देखेंगे बाउंड्री क्या है. तो आपने देखा H2O इधर मेरा क्या है, सिस्टम है. एंड ये जो है दूसरा को भी पार्ट है वो क्या है, हमारा सराउंडिंग है. क्लियर? तो अभी आप देख सकते हो ये जो लाइन है, ये जो पार्ट है वो सिस्टम्स को सराउंडिंग से अलग कर रहा है. यस और नो, सिस्टम को सराउंडिंग से अलग कर रहा है ये पार्ट. तो ये पार्ट मेरा क्या हो जाएगा, बाउंड्री. इसे हम क्या कहेंगे, बाउंड्री. अभी बात करते हैं रियल बाउंड्री की. तो कि भाई रियल बाउंड्री क्या होता है, तो ये जो भी होगा हमारा क्या हो जाएगा, रियल बाउंड्री. मीन्स हम उसे देख सकते हैं कि भाई ये इन दोनों को क्या कर रहा है, सिस्टम इन सराउंडिंग को सेपरेट कर रहा है. तो इसे हम क्या कहेंगे, रियल बाउंड्री कहेंगे. क्लियर? अभी क्वेश्चन होगा, क्लियर, कि भाई रियल बाउंड्री तो समझ में आ गया. अभी दूसरा जो इमेजिनरी बाउंड्री है तो वो कैसे पता करेंगे. तो चलो इमेजिनरी बाउंड्री देखते हैं. अभी मान लो कि मेरे पास कोई भी एक सब्सटेंस है, जैसे ये, चलो ना मैं ले लेता हूँ चौक. ओके, ये चौक है. अगर ये चौक को मैं हीट देता हूँ एंड बहुत ज़्यादा हीट दे रहा हूँ, तो वो क्या हो, अगर चलो मैं उसको जला देता हूँ,
ऐसे कोई जलने वाली चीज़ है, मैं उसको जला देता हूँ, तो जलने के बाद क्या होगा कि वो भाई एनर्जी तो फेंकेगा। तो आप देख सकते हो कि भाई इसका जो जलने के बाद एनर्जी होगी वो आप, इट मीन्स हीट, आप इतने एरिया में फील कर सकते हो, उसके आजू बाजू वाले एरिया में फील नहीं कर सकते। तो ये जो पार्ट हो गया वो हमारा क्या हो गया, इमेजिनरी बाउंड्री। फिर से समझाता हूँ, जैसे इधर हमने कोई भी कैंडल रखा है, क्लियर। अभी मान लो कि ये कैंडल रखा है, तो भाई कैंडल हीट दे रहा होगा, तो भाई कैंडल का हीट कितने एरिया में होगा, मान लो इतने एरिया में कैंडल हीट दे रहा है, हीट दे रहा है, लाइट नहीं, हीट दे रहा है, क्लियर। इट मीन्स उसका जो हीट है वो इतने एरिया में हो रहे, तो ये जो बाउंड्री होगी वो हम नहीं देख पाएंगे। इट मीन्स यहाँ पे कोई हीट नहीं है, यहाँ तक ही हीट दे पा रहा है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, इमेजिनरी बाउंड्री हो जाएगा, क्लियर। तो उसे हम क्या कहते हैं, इमेजिनरी बाउंड्री कहते हैं, क्लियर। ओके, नाउ अभी बात करते हैं थर्ड टाइप, दैट इज एडियाबेटिक बाउंड्री। बच्चों ये सारी चीज़ें समझना ज़रूरी है, न्यूमेरिकल में बहुत अच्छी तरीके से ये समझा नहीं होगा तो न्यूमेरिकल में बहुत तकलीफ होगी। ओके, अभी बात करते हैं एडियाबेटिक बाउंड्री और एडियाबेटिक वॉल। तो हमेशा याद रखना, एडियाबेटिक का मीनिंग होता है नो हीट एक्सचेंज, हमेशा याद रखना, नो हीट एक्सचेंज। तो ऐसी बाउंड्री जो हीट को एक्सचेंज नहीं कर पाएगी, ओके, जो इससे हीट पास नहीं हो सकता, ओके, तो आप उसे ऐसे भी लिख सकते हो, हीट कैन नॉट पास थ्रू, हीट कैन नॉट पास थ्रू, इट इज़ कंसिडर एज वॉट, दैट एडियाबेटिक प्रोसेस, सॉरी एडियाबेटिक बाउंड्री। ओके, समझ में आ गया, क्लियर। एडियाबेटिक बाउंड्री क्या है, जैसे चलो मान लो एक एग्जांपल लेते हैं, एक मैंने बीकर लिया, उसमें पानी भर दिया है। अभी ये जो वॉल है वो एडियाबेटिक वॉल है, मान लो एडियाबेटिक, क्लियर, ये पूरा एडियाबेटिक वॉल है, एंड यहाँ से हमने बंद कर दिया है इसको भी, ये भी एडियाबेटिक, इट मीन्स द हीट का एक्सचेंज होगा नहीं। अगर मैं इसको यहाँ से गर्म कर रहा हूँ बर्नर से, तभी आप बताओ मुझे, इधर ये जो एनर्जी है, ये जो हीट यहाँ पे पास हो पाएगी, पानी को मिल पाएगा, नहीं, क्योंकि ये क्या है, एडियाबेटिक वॉल, तो जिसमें हीट ट्रांसफ़र होगा नहीं, हीट ट्रांसफ़र होगा नहीं, इज़ इट क्लियर, एडियाबेटिक वॉल। अभी फोर्थ टर्मिनोलॉजी आता है बाउंड्री के अंदर, दैट इज़ डायाथर्मिक, दैट इज डायाथर्मिक वॉल और डायाथर्मिक बाउंड्री। सो डायाथर्मिक बाउंड्री मीन्स वॉट, दे आर कंडक्टर्स ऑफ हीट, दे आर कंडक्टर ऑफ हीट, इट मीन्स उसमें से हीट पास हो सकती है, क्लियर, हीट कैन पास थ्रू, इट इज कंसिडर एज वॉट, डायाथर्मिक वॉल्स, इज इट क्लियर। जैसे हमने ये एग्जाम्पल लिया था, ओके, तो आपको सभी ने बताया कि भाई ये जो है हम उसको गर्म कर रहे हैं, तो ये जो वॉल था, यस, आपने बताया कि भाई रियल वॉल है, बट रियल बाउंड्री है, उसके साथ साथ ये एडियाबेटिक भी है, क्यों, क्योंकि ये जो हीट है वो इसको उसमें से पास होने देती है, तभी पानी को हीट मिलेगा। तो ये जो टाइप के वॉल है उसे क्या बोलेंगे, उसे क्या बोलेंगे, डायाथर्मल वॉल। ओके, मैंने फिर से अगर गलती कर दी हो तो फिर से देख लो, ये जो वॉल है उसमें से हीट पास हो सकती है, तो जिसमें से हीट पास हो सकती है उसे क्या कहेंगे, डायाथर्मिक वॉल कहेंगे, एंड जिसमें से हीट पास नहीं हो सकती उसे क्या कहेंगे, एडियाबेटिक बाउंड्री और एडियाबेटिक वॉल कहेंगे। इज इट क्लियर, समझ में आ गया। तो भाई हमने क्या देखा, फिर से एक बार देख लेते हैं, सिस्टम द पार्ट ऑफ यूनिवर्स विच इज़ टेकन इन टू कंसिडरेशन फॉर थर्मोडाइनमिक इन्वेस्टिगेशन, इट इज़ कंसिडर एज वॉट, सिस्टम, सराउंडिंग मीन्स वॉट, द पार्ट एक्सेप्ट सिस्टम इज नोन एज वॉट, सराउंडिंग, यूनिवर्स मीन्स वॉट, सिस्टम प्लस सराउंडिंग इज कंसिडर एज अ यूनिवर्स, बाउंड्री मीन्स वॉट, एनीथिंग विच विल सेपरेट सिस्टम एंड सराउंडिंग, इट इज़ कंसिडर एज अ बाउंड्री, बाउंड्री मे बी ऑफ वेरियस टाइप, रियल बाउंड्री, इमेजिनरी बाउंड्री, एडियाबेटिक वॉल एंड डायाथर्मिक वॉल, क्लियर। आफ्टर दैट वी डिस्कस द रियल बाउंड्री, रियल बाउंड्री मीन्स वॉट, विद द नेकेड आई वी कैन सी दैट बाउंड्री, इट इज कंसिडर द रियल बाउंड्री, इमेजिनरी बाउंड्री मीन्स वॉट, दैट लाइक दैट अगर कैंडल को हम हीट बर्न कर रहे हैं तो क्या होगा, इट मीन्स उसका हीट कुछ ही एरिया में फैला होगा, उसके बाद नहीं होगा, तो वो जो बाउंड्री हम देख नहीं सकते उसे क्या कहेंगे, इमेजिनरी बाउंड्री कहेंगे।
इमेजिनरी बाउंड्री का अलग एग्जांपल भी ले सकते हैं कि भाई अगर हमारा कोई भी है, जैसे कोई नदी है एंड आसमान है, दोनों के बीच में हम देखते हैं, वो क्या इमेजिनरी बाउंड्री? समझ में आ गया बच्चों? एडियाबेटिक बाउंड्री क्या है? उसमें से कोई हीट एक्सचेंज नहीं होगा, उसे क्या कहेंगे? एडियाबेटिक बाउंड्री। एंड अभी डाया थर्मिक बाउंड्री किसे कहेंगे? जिसमें से हीट पास हो जाएगा, उसे क्या कहते हैं? डाया थर्मिक बाउंड्री कहते हैं। इज इट क्लियर? चलो अभी हम बात करते हैं सिस्टम की डिटेल में, टाइप्स ऑफ सिस्टम। ओके, सिस्टम देखा हमने भी, जिसके ऊपर स्टडी करना चाहते हैं उसे क्या कहते हैं? सिस्टम। तो टाइप्स ऑफ सिस्टम क्या होता है? तो भाई टाइप्स ऑफ सिस्टम हम ले रहे हैं, बट किसके बेसिस पे ले रहे हैं? तो भाई हम ले रहे हैं ऑन द बेसिस ऑफ एनर्जी एंड मैटर के बेसिस पे ले रहे हैं। तो भाई ये चैप्टर में आगे हम पढ़ेंगे, एनर्जी हम दो फॉर्म में दे सकते हैं, हीट के फॉर्म में भी दे सकते हैं, वर्क के फॉर्म में भी दे सकते हैं। तो कभी भी हम ये इसकी डेफिनेशन यूज़ करेंगे उसमें टर्मिनोलॉजी एनर्जी ही यूज़ करेंगे, अकेला हीट या अकेला वर्क यूज़ नहीं कर सकते, देखते हैं बाद में। फिर से बता रहा हूँ, टाइप्स ऑफ सिस्टम, हमने सिस्टम के टाइप है हमारे पास है वो किसके बेसिस पे है? एनर्जी एंड मैटर के बेसिस पे। तो फर्स्ट जो है टाइप, इट इज़ कंसिडर एज वॉट? ओपन सिस्टम। तो वॉट डू यू मीन बाय ओपन सिस्टम? सो ऑलवेज रिमेंबर द सिस्टम in which the transfer of, it means exchange of energy and matter is possible to surrounding, it means आप ये कह सकते हो surrounding से energy and matter का transfer हो सकता है system में, and system से भी energy और matter का transfer हो सकता है surrounding में, उसे क्या कहेंगे? Open system कह सकते हैं। It means आप simple कह सकते हो the system in which the energy and matter both can exchange, I will use the word exchange, from system to surrounding and surrounding to system is considered as what? Open system. Let's take example. Now again we are taking one beaker, in that we have filled water into that. So bhai water is our system. Now we are giving the heat to it. Clear? So this is the heat. So now what will happen? Hum use गरम कर रहे हैं, इट मीन्स हम उसको क्या दे रहे हैं भाई? एनर्जी दे रहे हैं। हम उसको क्या दे रहे हैं? एनर्जी। इट मीन्स आप देखोगे भाई वाटर मेरा क्या होगा? सिस्टम। उसके अलावा कुछ भी क्या होगा? सराउंडिंग होगा। तो सराउंडिंग से इसको क्या मिल रहा है? एनर्जी मिल रहा है। अभी एनर्जी मिलेगा वाटर को, वाटर को बॉयल करेंगे तो फिर वो किस में कन्वर्ट होगा भाई? वेपर में कन्वर्ट होगा। तो जो वेपर होगा वो कहाँ पे जाएगा? सराउंडिंग में जाएगा। तो ये मैटर सराउंडिंग पे गया, एनर्जी भी सिस्टम से सराउंडिंग में आई एंड फिर मैटर गया। तो एनर्जी और मैटर दोनों का एक्सचेंज हो रहा है, तो उसे हम क्या कहेंगे? ओपन सिस्टम। इज इट क्लियर? इसका एग्जांपल दूसरा भी ले सकते हैं, आइस इन द सॉसर, और आप ऐसे भी लिख सकते हो टी इन द ओपन कप। आपको पता है कि भाई आराम से एनर्जी और मैटर दोनों का एक्सचेंज होता रहेगा इसमें। इज इट क्लियर? एकदम आसान है बच्चों, ओपन सिस्टम। क्लियर? अभी बात करते हैं क्लोज सिस्टम की, क्लोज सिस्टम। तो क्लोज सिस्टम क्या होता है? तो इन द क्लोज सिस्टम, यस, एनर्जी कैन एक्सचेंज फ्रॉम सिस्टम टू सराउंडिंग एंड सराउंडिंग टू सिस्टम, बट मैटर कैन नॉट एक्सचेंज, इट इज़ कंसिडर्ड एज अ क्लोज सिस्टम। चलो यही एग्जांपल लेते हैं, जैसे अभी लिया था वाटर भर दिया, उसको हम गर्म कर रहे हैं भाई, तो उसमें, और अगर उसको यहाँ से बंद कर देते ये वेसल को, तो क्या होगा? यस, एनर्जी तो ये फॉर्म में ट्रांसफ़र हो रहा है, इधर वेपर भी बनेगा, बट वेपर सराउंडिंग में जाएगा नहीं। इट मीन्स एनर्जी का एक्सचेंज हो रहा है बट मैटर का एक्सचेंज नहीं हो रहा, तो उसे हम क्या कहेंगे? क्लोज्ड वेसल कहेंगे। इज़ इट क्लियर? क्या कहेंगे? क्लोज्ड वेसल। इज इट क्लियर? प्रेशर कुकर भी इसका एग्जांपल हो सकता है। डन। अभी थर्ड बात करते हैं, एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी, दैट इज आइसोलेटेड सिस्टम। तो भाई व्हाट इज आइसोलेटेड सिस्टम? सो इन द आइसोलेटेड सिस्टम नाइदर एनर्जी नॉर मैटर कैन एक्सचेंज from system to surrounding and surrounding to system is considered as what? Isolated system. Generally भाई ये बनाना बहुत difficult होता है, but हम एक example ले लेते हैं। मान लो इधर हमने पानी भर दिया, हमारा system है,
इसकी सारी वॉल जो है वो एडियाबेटिक है। तो एडियाबेटिक वॉल होगी तो आप क्या कह सकते हो कि भाई हीट का एक्सचेंज तो होगा नहीं, इधर भी हमने बंद कर दिया है, ये भी एडियाबेटिक वॉल है। अभी आप मुझे ये बताओ, यहाँ से मैं हीट दे रहा हूँ बट इट मीन्स इसका कुछ फ़ायदा होगा? नहीं होगा। इधर से मैं भले ही एनर्जी दे रहा हूँ उसका कुछ फ़ायदा होगा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये भाई एनर्जी हीट के फॉर्म में दे रहे हैं हम, और वो यहाँ पे पहुँचेगा ही नहीं, तो एनर्जी सिस्टम को मिल ही नहीं रहा सराउंडिंग से, तो फिर ये तो फिर मैटर में कन्वर्ट होने की बात ही नहीं है। क्लियर, समझ में आ गया? भाई आइसोलेटेड सिस्टम बनाना बहुत ही मुश्किल है, बट वेरी वेरी हाई क्वालिटी थर्मोस फ्लास्क इज़ एन एग्जाम्पल ऑफ वॉट आइसोलेटेड सिस्टम फॉर सम टाइम। फिर चलो मान लो 10 घंटे तक गर्म रह रहा है थर्मोस फ्लास्क के अंदर, थोड़े टाइम बाद तो क्या हो जाएगा, जो भी अंदर पानी या चाय भरा है वो क्या हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा। इट मीन्स आप कह सकते हो भी एनर्जी जो भी है उसका एक्सचेंज हो गया। इज़ इट क्लियर? फिर से समझाता हूँ, फिर से समझ लेते हैं। ओके, व्हाट इज़ सिस्टम? तो यू नो दैट सिस्टम मीन्स व्हाट, जिसके ऊपर हम कुछ स्टडी करना चाहते हैं उसे हम क्या कहेंगे, सिस्टम कहेंगे। भाई ऑन द बेस ऑफ एनर्जी एंड मैटर सिस्टम कैन बी क्लासिफाइड टू 3 टाइप्स, ओपन सिस्टम, क्लोज सिस्टम एंड आइसोलेटेड सिस्टम। ओपन सिस्टम ऐसा है कि जिसमें एनर्जी और मैटर दोनों सराउंडिंग से एक्सचेंज हो सकते हैं, जैसे ही हमने एग्जांपल देख लिया। क्लोज सिस्टम क्या होता है कि भाई एनर्जी एक्सचेंज होता है बट मैटर एक्सचेंज नहीं होता है। आइसोलेटेड सिस्टम क्या है कि भाई एनर्जी और मैटर दोनों में से कुछ भी एक्सचेंज नहीं होता है, तो उसे हम क्या कहेंगे, आइसोलेटेड सिस्टम कहेंगे। इज़ इट क्लियर? ओके, कोई भी डाउट इसके अंदर? अभी एक इम्पॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा। अभी कुछ लोग जो कॉमन गलती क्या कर देते हैं, वो गलती देखते हैं। ओके, तो अगर मैंने ऐसा कुछ भी आपको दिया है कंटेनर वंटेनर, ओके चलो इसके अंदर ही एग्जांपल देखते हैं। क्लियर? ओके, इसके अंदर एग्जांपल देखते हैं। मान लो ये हमारा है बीकर, तो बीकर के अंदर हमने पानी भर दिया, फेमस भाई हमारा H2O। अभी मैं इसको क्या दे रहा हूँ, हीट। तो मैंने बार बार आपने सुना होगा मैं कभी हीट बोल रहा हूँ कभी एनर्जी बोल रहा हूँ, तो आप लोग कंफ्यूज़ होते होंगे। तो भाई हमेशा याद रखो, थर्मोडायनेमिक में एनर्जी हम दो तरीके से दे सकते हैं, एक होता है हीट और एक होता है वर्क। समझ लेना भाई, हीट भले ही एक्सचेंज नहीं हो रहा हो बट वर्क का एक्सचेंज हो रहा होगा, तो भी हम कह सकते हैं कि भाई एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है। जैसे मान लो कि एक कंटेनर लिया, उसमें मैंने पिस्टन रख दिया। दोस्तों क्या रख दिया? पिस्टन रख दिया। इसके अंदर कुछ भी गैस है, इसके अंदर भाई कोई भी गैस रखा हुआ है, तो अभी आप ये बताओ कि इसमें तो भाई हीट का तो कोई एक्सचेंज है नहीं, तो भाई क्यू तो क्या हो गया हमारा, ज़ीरो, हीट तो कुछ एक्सचेंज नहीं हो पा रहा। ओके, तो इसका मतलब ऐसा नहीं कि भाई एनर्जी एक्सचेंज नहीं हो रही। अभी ये गैस एक्सपांड होगा, तो एक्सपांड होने से क्या होगा, पिस्टन थोड़ा ऊपर चला जाएगा, बराबर। इट मीन्स ये आपको पता है, हम बाद में पढ़ेंगे कि ये सिस्टम ने वर्क किया, तो वर्क डन बाय द सिस्टम। और या तो आप ऊपर से प्रेशर लगा रहे हो तो ये नीचे जाएगा, तो इसके ऊपर वर्क डन ऑन द सिस्टम हुआ, तो ये भी कह सकते हैं। तो कुछ लोग क्या कहेंगे कि भाई डेफिनेशन लिखने में ऐसी गलती कर देते हैं। क्या गलती कर देते हैं? द सिस्टम इन विच हीट एंड मैटर कैन एक्सचेंज। तो अगर आपने हीट एंड मैटर लिखा तो गलत है, आपको कंपलसरी क्या लिखना पड़ेगा, एनर्जी एंड मैटर कैन एक्सचेंज फ्रॉम सिस्टम टू सराउंडिंग, और एनर्जी कैन एक्सचेंज और नॉट एक्सचेंज। बट आपको क्या यूज़ करना पड़ेगा, एनर्जी, आप हीट यूज़ नहीं कर सकते। समझ में आ गया क्यों यूज़ नहीं कर सकते? क्लियर? ओके, इज़ इट क्लियर? चलो तो स्टे ट्यून फॉर द सेकेंड लेक्चर। ओके,